All right. That's all of us, and we're going to, I think, instead of the regular process of actually making us sit and feel comfortable, we'd rather be uncomfortable and face your questions comfortably. So we're going to open the Q&A up to everybody out there, ladies and gentlemen. And yeah, it's all of us here, and I'm going to moderate it, and we're going to try and make sure that the questions are related to the process, the journey, and the film itself. So thank you. Team Good News, this is Simran Singh here from First Post. First of all, congratulations for the hilarious trailer. Hanji, on the left. First of all, congratulations to all of you guys. Bahut hi mazedar aur dhamakedar trailer hai. Mera sawal pehle Karan ji se hai. Sir, aapne kaha tha Good News ki jo spelling hai, uske piche kahani hai, that double W. So please share that. Kahani ke piche, aap kaha ke piche? Sir, yahan. Acha, aap yahan. Hanji, kya kaha tha aapne? Sir, aapne kaha tha ki Good News ki jo spelling hai, uske piche kahani hai, that double W. So please uske baare mein bataiye. Dekhiye, बहुत साल पहले मैंने ये एक जो इनहेरेंट सुपरस्टिशन था और हमेशा रहता भी है हम लोगों की दुनिया में, क्रिएटिव दुनिया में, तो मेरा एक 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 सुपरस्टिशन मेरा भी था के अल्फाबेट से. तो कुछ ऐसे रिलीज हुए फिल्म के साथ जिसमें करीना कपूर भी थी एक ऐसी फिल्म में जो ज्यादा नहीं चली, तो मुझे लगा कि ये के अक्षर शायद ये मैं बस ये एज अ सुपरस्टिशन के साथ मैं बैठ चुका हूँ एंड आई जस्ट स्टेइंग विद मी फॉर नो रीजन. तो आई गेव अप ऑन दैट सुपरस्टिशन. Many years after that, I encountered Raj Mehta, who's paranoid about everything. And it was, no, you're blaming Akshay? No. It's you, huh? Okay. All right. So he, along with Azim Dayani, who's the curator of music in this film, they both came very paranoid and asked me if they could call the film A Good News. So I just said, A Good News is not incorrect English. You don't have a good news, it's good news. So they said, then we'll have to change the spelling. And I realized it's his first outing. Azim is a very passionate young man. And I felt that kal ko kuch galat ho gaya, they'll blame it on me and the spelling. So I said, please change it. And they decided to call it N-E-W-W-Z. Personally, it's rather ridiculous. But it's actually, everyone has learned to accept it and really envelop it. So well done, Raj, thank you. And in fact, we're going to make sure that you change the spelling of all our films. And if this film does well, then you'll be the spell man at Dharma. Okay. Akshay Bhaji, Kareena and Kiara, aapse sawal hai ki this is the, if I'm not wrong, please correct me, this is your first attempt to have a slice of life comedy with that comedy of errors wala script. Matlab ye jo film hai. So what was your first reaction when you got the script? Matlab Diljit Bhaji has done Mukhtar Chadda and other films which are the slice of life comedy kind of stuff. But what was your first reaction? इसलिए बोल रहा हूँ, वो बोल रहे हैं किसको पूछ रहा है? आप तीनों से? तीनों से? हाँ जी. ओके, मुझे बहुत अच्छा लगा था. आई स्टिल रिमेम्बर कारण ये मुझे एक कहानी सुनाने लाए थे, तो ये मेरे घर पे आए हुए थे, इन्होंने कहानी सुनाई और करीबन डेढ़ पौने दो घंटे की नरेशन दी और मैंने कहा बहुत अच्छी कहानी है. फिर मैं बोला और क्या बना रहा है? फिर कहते एक छोटी फिल्म बना रहा हूँ गुड न्यूज करके. मैं बोला उसकी कहानी क्या है? फिर उन्होंने करीबन दो मिनट सुनाई वो कहानी. मैं बोला वो डेढ़ घंटे वाली भूल जाते हैं, ये बनाते हैं. तो फिर उसके बाद ये मुझे स्लाइस ऑफ लाइफ वाली कहानी जो है मुझे बहुत अच्छी लगी और बहुत मजा आया इस कहानी के अंदर. और मैं सच बताऊं तो ये ऐसा हादसा कहीं हुआ भी है जो आपने देखा ट्रेलर अभी, ये कहीं हुआ भी है और उसको लेके इसको पिरोया गया. करीना जी एंड कियारा, योर इनपुट्स. When actually Raj narrated the film, I personally thought I was perfect for the part. That's the truth. I thought that I really wanted to, you know, do the film. It was funny. It was I couldn't stop laughing, and I said that why not? I mean, of course, it's a production house that I trust beyond, and I was like, why not? It's a whole package is great. Actually, Akshay was not on board at that time. I was the first one that came on board. I didn't know who the rest of the cast was. But I said, yeah, I want to trust Raj and let's just do it. And I think it's quite funny. I was rolling on the floor laughing when he narrated it to me. And I was the last one on board. So I knew all three of them were on board. And I was like, this is a huge opportunity for me to work with all of them. This is my first film with Dharma. So that itself was a big moment for me. And yeah, I mean, for me, like Karan sir said, I'm the junior most here and there's so much to learn.
it's a character that Raj has given me, which he really worked with me on this one, and I really hope you guys like it. I love the way I become sir only on this stage. Drop it, babe. Diljit actually was very exciting because I remember speaking to him, and I think when he heard that, you know, he heard the ensemble, I think immediately kind of it excited him, and I think he kind of like was agreeable to be on the film as soon as I think he heard the cast, and then of course he heard the narration and Raj narrated. Kya laga aapko, Diljit? मुझे लगा सिर्फ ऐसे सुनाने के लिए बुलाया है मुझे लेंगे नहीं फिल्म में तो मैं सुनने के लिए चला गया था क्योंकि एक बार मैं पहले सुनने आया था एक फिल्म तो उसमें मैं नहीं था बट अगर आप ये अच्छी अगर वो फिल्म करते तो शायद खुशी खुशी ये नहीं वो फिल्म अगर आप करते तो कुछ वहाँ बताएंगे नहीं कौन सी फिल्म लेकिन थैंक यू सर नमस्कार मैं रेखा खान नवभारत टाइम्स से सबसे पहले मैं आप सब लोगों को बहुत सारी मुबारकबाद देना चाहूंगी बहुत ही कमाल का ट्रेलर है और बहुत मजा आया देख के दो दो तीन तीन बार भी हम देख सकते हैं ये सवाल मेरा आप सभी लोगों से है हम हमेशा जब भी गुड न्यूज की बात करते हैं तो यही होता है कि घर में कुछ कोई मतलब कोई बेबी आने वाला है या इस तरह की बात होती है कि क्या यार कोई गुड न्यूज है लेकिन मेरा सवाल आप लोगों से ये है कि इसके अलावा आप लोगों के लिए गुड न्यूज की डेफिनेशन क्या होती है आजकल के दौर में बहुत स्ट्रेस है हम लोग कई बार ट्रैफिक में स्ट्रेस्ड आउट हो जाते हैं कई बार हमारे डे टू डे चीजें हैं तो आप सबके लिए इसके अलावा क्या डेफिनेशन हो सकती है गुड न्यूज की क्या करण आपके लिए क्या गुड न्यूज हो सकती है When his parcels of his shopping reach his door. ये मैं सभी से जानना चाहूंगी देखिए क्या है कि मुझे लगता है कि गुड न्यूज की जो कॉन्सेप्ट है ना मैं ज्यादा एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली मैं उस किस्म का इंसान हूँ कि कुछ अच्छा अगर मैंने सुन लिया तो मुझे लगता है कि एक दो मिनट या पांच मिनट या पंद्रह मिनट के बाद मैं कुछ बुरा सुन लूंगा तो वो गुड न्यूज का ज्यादा अफकोर्स अनलेस इट्स द बर्थ ऑफ अ चाइल्ड जैसे मुझे अभी भी याद है व्हेन आई गॉट द इन्फॉर्मेशन ऑफ माई टू बेबीज व्हाट दैट फेल्ट लेकिन गुड न्यूज का जो होता है ना गुड न्यूज के बाद हमेशा कोई ना कोई बैड न्यूज ही आ जाता है तो आई विल फील की कभी खुशी कभी गम काइंड ऑफ सिचुएशन हो जाता है हमारी जिंदगी में सो आई डोंट होल्ड ऑन टू दैट न्यूज विद दैट मच जॉय एवर मुझे लगता है कि हमेशा के इसके बाद कुछ बुरा ही होने वाला है आई एम अ लिटिल बिट ऑफ अ सिनिक लाइक दैट लेकिन गुड न्यूज का मां बहुत सारे हो सकते हैं मुझे तो गुड न्यूज ये होता है जब एक एक्टर कम प्राइस कर दे सबसे बड़ा न्यूज वो है और वो गुड न्यूज अक्षय ने मुझे आज तक नहीं दिया करीना आपके लिए क्या हो सकती है गुड न्यूज आई कांट बीट दैट आंसर सो आई डोंट थिंक वी कैन आंसर दिस क्वेश्चन और अक्षय आपके लिए मेरे लिए मैं तो बैड न्यूज में भी गुड न्यूज ढूंढता हूँ तो मैं एक बहुत ही पॉजिटिव किस्म का इंसान हूँ तो मुझे कुछ भी चीज आप दे दो मैं उसके अंदर एक गुड न्यूज निकाल के छोड़ूंगा एंड कियारा आपके लिए रियली नोबडी कैन बी दिस आंसर नाउ राइट नाउ आई थिंक एवरी टाइम आई साइन अ गुड फिल्म दैट आई एम एक्साइटेड अबाउट ग्रेट गॉट गुड दिलजीत आपके लिए फिलहाल तो ये फिल्म जी एंड करण एक सवाल मेरा आपसे एक और सवाल है कि इस फिल्म को बनाने के पीछे आपकी क्या सोच थी कि ये सही बात है कि सिनेमा जो है वो एंटरटेनमेंट को ही एक मतलब पहला तो उसका उद्देश्य एंटरटेनमेंट को पूरा करना ही होना चाहिए तो क्या इसके पीछे था इसके पीछे आपकी सोच क्या थी तो कि एक फील गुड वाली मूवी दें या और कुछ आप सोच रहे थे आई वॉज एक्चुअली मैं जैसे अक्षय ने कहा कि हम एक छोटी फिल्म बना रहे थे मैं हमेशा ऋषिकेश मुखर्जी साहब जो बनाते थे सोशल कॉमेडीज बनाते थे तो मेरी हमेशा ये चाह थी कि हम धर्मा प्रोडक्शंस में ऐसी एक फिल्म बनाए देन बी अ सोशल कॉमेडी जो रेलेवेंट भी हो इमोशनल भी हो हंसाए भी रुलाए भी और एक यू नो एक फील गुड वाली फैक्टर हो फिल्म में आज तक ऐसे धर्मा ने उस किस्म की फिल्म नहीं बनाई जैसे ये है जैसे ब्रांडेड ऋषि मुखर्जी तो जब मैं अक्षय के घर गया तो मैं एक बड़ी स्क्रिप्ट वाली फिल्म में गया बिकॉज इज अ मेगा मूवी स्टार एंड आई जस्ट फील के अक्षय में एक खासियत है ही सर्चेस फॉर कॉन्टेंट वो कभी स्केल नहीं देखते वो कभी डायरेक्टर एंड आई फील दैट ही इज वन एक्टर हु इज ऑलवेज सपोर्टेड फर्स्ट टाइम डायरेक्टर्स एंड आई थिंक दैट्स वेरी रेयर फॉर अ मूवी स्टार एंड अ मेगा मूवी स्टार इन इंडिया टू डू हमारा 16th है अक्षय का 23rd डेब्यू डायरेक्टर है So I think he's the only superstar in India, I would say, that has worked with so many debut directors. Wo kabhi nahi, I think, poochte ki film ka director kaun hai. I've been to many actors, narrated many films. Hamesha ye sawal uthta hai ki director kaun hai, uski kabiliyat kya hai. I think Akshay vibe ko sat karta hai. To Raj se mulaqat hui, kahani suna, and within a day the film was locked and signed and ready to go. So I feel ki main ye jab film banana chahta tha, to mera jo khayal tha ki I would actually make an intimate film. Akshay ne us film ko scale
nail the idea. And I would actually think that's an amazing thing for a superstar to do, to just look for content and not worry about its scale and its, you know, its opulence. So I think that was my thought. Akshay, sir, this is Faridoon on your right, sir. On your right. Hi, sir. So congratulations, the promo is outstanding, very, very funny, and I think you're having an amazing year, and I think this will be perfect icing on the cake as far as the year is concerned. The writer of the film is Jyoti Kapoor. She gave the idea of Badhai Ho, which was also had some sort of pregnancy associated with that. So she has a fetish for that, maybe. My question to you is, both the films, I think they are on the similar lines. And my question to you is that, in your phenomenal career, sir, what has been the role of writers in shaping up your career? It's a very, very big role. It's a very, very big role. I think writers are the most important people. मैं अगर देखा जाए तो मैं ये कहूँगा director से भी बड़े writers होते हैं मेरे हिसाब से. खत्म हो गया. I think it's a tremendous, I think, and I also feel that cinema jo hai, digital ki tarah, writers ka medium ban chuka hai. And I think finally the fraternity is empowering writers. I think that's great because they're empowered, they're doing such strong work and creating such amazing content. Actually, if you're not a writer, then actors bhi koi fayda nahi hai. Chahe kitne bhi bade bade actors le lo aap, unka koi fayda nahi hai. Agar writer sahi nahi baithe, agar sahi kahani nahi aaye, sahi likhai na ho, to mere hisab se writers ki bahut badi ahmiyat hai. Sir, आपके राइट में हाई सुहेल कंग्रेचुलेशन ट्रेलर सुपर बहुत मजा आया हमको. ये गुफअप के बारे में है तो मैं आपसे जानना चाहूंगा आप अपने लाइफ में कभी इस तरह की कोई गुफअप हुई है जहां पर मेरे लिए अक्षय से खास करके पहले वक्त हम बहुत सी शूटिंग इस स्टूडियो से दूसरे स्टूडियो का इसी तरह की कोई गुफअप हुआ हो where you would like to share something even Kareena, Karan and everyone life में ऐसा कोई memorable गुफअप हो. मेरे अभी सोचना पड़ेगा कहाँ कौन से गुफा के बारे में बात करें. अब करण आपको याद हो क्या है कि जो गुफा है मैं इस मंच पे बता नहीं सकता. ऐसे बहुत सारे हुए हैं इस मंच के एसोसिएटेड बहुत सारे लोगों के साथ लेकिन एक्चुअली उनको बताना आई थिंक वो लाजमी नहीं होगा इसलिए मैं बता नहीं पाऊंगा. इट माइट नॉट बी प्रिंटेबल गुफा. करीना I think Karan has answered. Funny something is. Any goof up, Bebo? Quite a few. Actually, ये एक film city और filmale के बीच में बड़ा confusion हो जाता है. कभी-कभी film city की जगह filmale पहुंच जाते हैं. यही एक कमाल का मतलब. सोच सकता हूँ और कोई है आपके पास कोई गुफा. नहीं वो क्या है फोन मैसेजेस पे बहुत सारे होते हैं कभी कभी यू नो गलत मैसेजेस गलत इंसान को जो पहला नाम वही हो कभी कभी वो हो जाता है. मेरे साथ बहुत बार हुआ है कि मैंने बहुत सारे ऐसे गलत लोगों को सही मैसेज भेजा है. दिलजीत आप कुछ कहना चाहोगे अगर आपको कुछ ख्याल आता हो. नहीं सर. करण सर आपके राइट में आपके राइट राइट में दाहिनी तरफ जी जी अमित फ्रॉम दैनिक भास्कर. हेलो अमित. हाय करण सर. मतलब दो तीन सवाल थे मेरे. एक तो ये कि पूरा इंटरव्यू ले लेंगे वो कोई प्रॉब्लम नहीं. कि आपने कहा कि एक मीनिंगफुल कॉमेडी है इस पे स्ट्रेस किया है तो मतलब धर्मा किन तरह के चेंजेस के साथ आ रहे हैं मतलब अपनी फिल्मों के पास. देखिए चेंजेस तो मैं एक्चुअली काफी बार जस्टिफाई भी कर चुका हूँ कि धर्मा में हम अलग किस्म की फिल्में लेकिन कोई मानता नहीं मेरी बात. तो मैं हर साल इसी मंच पे खड़े कहता हूँ कि हम अलग फिल्में बना रहे हैं लेकिन फिर भी कहते हैं कि हम वही किसी बेटे फिल्म बनाते रहते हैं. तो अनफॉर्चुनेटली आई एम डूम्ड बाय रेप्यूटेशन. जब हमने कहा मीनिंगफुल ये इसीलिए है क्योंकि इट्स अ वेरी सेंसिटिव स्टोरी. हाँ बहरहाल हमने ह्यूमर द्वारा इस फिल्म को एक्चुअली पेश किया है लेकिन अगर आप पिक्चर देखोगे तो परिवार समेत आप देख पाओगे और कुछ अच्छा आप एक्चुअली यू कैन एक्चुअली अंडरस्टैंड अ लॉट ऑफ इमोशंस ऑफ सैक्रिफाइस एंटाइटलमेंट और जो पेरेंटल इमोशंस होते हैं और जिस तरह के हाउ वी फील दैट इवेंचुअली अ चाइल्ड इज ट्रूली अ गिफ्ट फ्रॉम द यूनिवर्स टू अस एंड इट डजंट मैटर व्हिच डायरेक्शन इट केम फ्रॉम. एंड आई फील पर्सनली ये फिल्म मेरे लिए बहुत ही इट्स वेरी क्लोज टू माई हार्ट बिकॉज एज यू नो दैट आई हैड चिल्ड्रन थ्रू एन अनयूजुअल पाथ. एंड आई फील व्हेन आई सॉ गुड न्यूज I was very, very teary at the end. मैं बहुत रोया एंड में क्योंकि I just felt कि the film connected to the parent in me. क्योंकि मेरे बच्चे जो हैं, they are nearly 3 years old, and I understood the last act of this film so much. I related to it. It resonated with me क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ था, लेकिन emotions बहुत similar थे. तो for me it was a very personal film and will always remain. और करण ने ये मीनिंगफुल बोला था ये दैट वाज अ टॉन्ट टू मी आफ्टर हाउसफुल. या नो आई लव द वर्ड हाउसफुल अक्षय. दैट्स व्हाट वी ऑल प्रे फॉर. करण सर एक सवाल केसरी को लेकर था. केसरी के या
कि केसरी का जो मतलब शूट चल रहा था जब मतलब वाई में, तो वहां पर सेट जला था और पुलिस की तरफ से हम लोगों को पता लगा था 18 करोड़ का नुकसान हुआ था. तो वो मतलब इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से वो फिर आया मतलब पेमेंट. आई एम नॉट श्योर कि ये वो प्लेटफॉर्म है कि पहले जो अमाउंट आपने कहा है वो कम है उससे कहीं ज्यादा है. लेकिन आई थिंक वो लॉजिस्टिक्स को इस मंच पे बात करना वो आई वोंट बी एक्यूरेट एंड वोंट बी करेक्ट. सो थैंक यू फॉर योर कंसर्न. तो हाय करण, अक्षय, करीना, कियारा एंड दलजीत जी, सरिता सिंह हियर. सबसे पहले तो बहुत बहुत इंटरेस्टिंग और नई कहानी लग रही है और कास्टिंग एकदम परफेक्ट है, बहुत मजा आ रहा है देखने में. काफी इंटरेस्टिंग होगी फिल्म. तो मैं जानना चाहती हूँ कि आप में से काफी लोग, इस तरह की गुड न्यूज आप लोगों की लाइफ में हो चुकी है, पर जिस तरह की ये गुड न्यूज है, अगर इमेजिन करें कि ऐसी गुड न्यूज आपके घर हो जाए तो कैसे एक्सप्रेशन होंगे, कैसे कंफ्यूजन होंगे? देखिये, ये आप फिल्म पे देखिए ना, हमारे घर पे लाने की कोशिश करें. मैं ये भी चाहूंगा कि आपके भी घर पे ना हो ऐसा कुछ, तो ये बेहतर है कि ये फिल्म पर्दे पर रहे. हाँ, ये एक दो ऐसे किस्से हुए हैं तो उसी को लेके हमने बनाया. बस ऐसे हम विश नहीं करते कि किसी के साथ हुई. हेलो करण सर, ऑन योर राइट, ऑन योर राइट. बिफोर यू आस्क मी द क्वेश्चन, आई एम गोइंग टू से दैट्स द लास्ट टू क्वेश्चंस एंड वी हैव समथिंग स्पेशल कमिंग फ्रॉम अक्षय राइट आफ्टर. या ऑन योर राइट सर, दिस इज राइट. सॉरी, आई एम ब्लैंक, आई एम डायरेक्शन डिसलेक्सिक. दिस इज साक्षी फ्रॉम E24. मेरा सवाल आपसे ये है कि रिसेंटली अभी कुछ सालों में फीमेल प्रोटैगनिस्ट को काफी मौके मिल रहे हैं अच्छी स्क्रिप्ट्स करने को, अच्छी फिल्म्स करने को, लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी एक्ट्रेसेस ये कंप्लेन करती हैं कि अगर उनके लेवल का भी कोई स्टार हो तो दे आर पेड पीनट्स. सो एज अ प्रोडक्शन हाउस, व्हाट इज धर्मा डूइंग टू चेंज दैट, बिकॉज यू हैव डेफिनेटली ब्रॉट स्क्रिप्ट्स व्हिच हैव वुमेन इन स्ट्रॉन्गर रोल्स, बट व्हाट आर यू डूइंग इन दिस एस्पेक्ट? थैंक यू. आई हैव टू से दैट यू नो वी एट धर्मा प्रोडक्शंस हैव ऑलवेज मेंटेन्ड द ईथॉस ऑफ एक्चुअली making sure that everyone, and I include men and women and artists and technicians and everyone, gets paid solidly for their craft, their art, their ability, their worth. All of us are here for a blend of commerce and art. None of us are here just for one of them, for both. And it's, of course, something that I endorse very, very strongly. When it comes to female-led films, we've made sure, and we've always made sure, that actually there has never been a disparity at our end. There is now profit share given. There is even sometimes in the near future you'll see a producer credit given to female-led films, where if they dominate the film, they lead the film, then they must have a humongous part of the pie. And you will hear announcements in the future where women-led films that will be made by us at Dharma Productions will have strong producer credits by them, profit shares, back-ends, all that is being worked out. There is and there will not be a disparity with our company, and I see that happening in the film fraternity as well. Hi, Akshay. Yeah. We have just one last question, sir. You already asked. I'm really sorry. We just have one last question. Have a question. First of all, amazing trailer, all of you. So congratulations and kudos for that. My question is to Akshay. Houseful, aapki Houseful gayi hai, and jo latest aapka music video hai, filhal, that has gained immense popularity. Congratulations for that. Aapse ye jaanna chahungi, Akshay, ki क्या आगे भी आपको म्यूजिक वीडियोज में देख पाएंगे, और क्यों इतने साल आपको लगे कुछ डिफरेंट या कुछ एक्सपेरिमेंट करने में लाइक दिस? इतने साल क्यों लगे? जी अच्छा लगा गाना ये, और मन किया तो कर लिया, ऐसा कुछ खास ये कोई वजह नहीं है. ऐसा नहीं है कि मेरे करियर में मैंने करीबन 140 फिल्में कर ली है, 700 गाने हैं मेरे पास, और ऐसा नहीं था कि 701 करने के चक्कर में मैंने वो किया. लेकिन बस मन किया तो इसलिए कर लिया मैम, और अगर आगे भी कुछ ऐसा कोई गाना मिले जिस पे मन करे तो कर लूंगा, ऐसा कुछ नहीं. लवली, कौन सी मिठाई बांटी गई आपको? मिठाई की सबको मिठाई. अच्छा, बाहर मिठाई मिली है? हाँ. अच्छा. ये फिलहाल आपकी तरफ, फिलहाल धर्मा जी की तरफ से. नहीं, थैंक यू सो मच गाइज. एंड अक्षय, एक्चुअली बहुत अच्छा सर, बहुत अच्छा. अक्षय हियर एट द बैक. हाय अक्षय एंड राज, जस्ट वन क्वेश्चन ईच टू यू. अक्षय, लाइक हाउ करण राइटली सेड दैट यू नो एट धर्मा दे विल ट्राई फॉर पे पैरिटी फॉर ऑल मेल एंड फीमेल स्टार्स, एज अ मेल सुपर स्टार, बिकॉज यू होल्ड सो मच कंट्रोल फॉर द पोजिशन दैट यू हैव, डू यू ऑल्सो मेक श्योर
that the female co-stars that you're working with are paid equal? Yeah, I'm doing films with Dharma a lot. I'm doing other films with a lot of other corporates. So they finalized everything, and I'm very happy that what Karan said just now, and he's absolutely right. That's the way it should be, and ahead also in future also it'll be the same way.